गजल है। क्या खो गया ए दिल, क्या खोया जाए है हर पल। क्या खो गया ए दिल, क्या खोया जाए है हर पल। हम उठते हैं हर सुबह एहसास ज़यां लेकर। I wake up every morning with a sense of loss. What is it that's getting lost? Okay? अपने ही फिक्र गम में डूबा जाए है यहाँ दिल। अपने ही फिक्र गम में डूबा जाए है यहाँ दिल। और वो आ गए फिर अपनी कोई दास्तां लेकर। और वो आ गए फिर अपनी कोई दास्तां लेकर। जब भी सच बोला एक दोस्त दूर हुआ हमसे। जब भी सच बोला एक दोस्त दूर हुआ हमसे। क्या पाया हमने ये बेबाक अंदाज बयां लेकर। क्या पाया हमने ये बेबाक अंदाज बयां लेकर। बरसे हैं तंज के तीर, सार्काज्म व्यंग्य। बरसे हैं तंज के तीर, तानों के बरछे हर तरफ। इस नाज़ुको गुदाज दिल को जाएं कहाँ लेकर। इस नाज़ुको गुदाज, दिस सॉफ्ट एंड इनोसेंट हार्ट, वेयर डू आई टेक इट, जाएं कहाँ लेकर। उम्र गुजर गई पूरी एक घर न बन सका हमसे। उम्र गुजर गई पूरी एक घर न बन सका हमसे। अब भी चलते हैं अपने कांधों पे आशियां लेकर। अब भी चलते हैं अपने कांधों पे आशियां लेकर। तर्ज फुगां तेरी यहाँ है किसे गवारा अंदलीब। तर्ज फुगां मीन्स द टोन ऑफ कंप्लेनिंग. So andalib is nightingale. So oh nightingale, if this is the way you complain and you sing like complaining, क्या करेगी तू ये शादाब और शगुफ्ता गुलिस्तान लेकर. So who is tolerating all these complaints that you are singing? And what will you do with this, lush and flourishing garden? Because there's nobody to hear you out. कोई बता सकता है इस गज़ल का टाइटल क्या था? मैंने क्या बताया? भूल गए ना? मैंने टाइटल बताया नहीं. Because गज़ल्स don't have a title. So उर्दू में एक ये टेक्निकलिटी है. इस पर एक मैंने शेर लिखा था कुछ समय पहले कि यूं तो एक शेर का भी कहना आसान नहीं होता. यूं तो एक शेर का भी कहना आसान नहीं होता. गज़ल अगर पूरी भी हो जाए तो उसका उन्वान नहीं होता. उन्वान इस टाइटल. थैंक यू. आगे पेश करता हूँ. जब भी मुझे तन्हा पाया, जब भी मुझे तन्हा पाया, मेरा वजूद मिटाने एक शहज़ोर तूफ़ान चला आया. शहज़ोर यानी पावरफुल. जब भी मुझे तन्हा पाया, मेरा वजूद मिटाने एक शहज़ोर तूफ़ान चला आया. डर लगता है सोचूं तो क्या होता अगर हर तूफ़ान में खुद को न संभाला होता. डर लगता है सोचूं तो क्या होता अगर हर तूफ़ान में खुद को न संभाला होता. जहाँ भी हूँ आज मैं, जहाँ भी हूँ आज मैं, तकदीर से लड़ते झगड़ते ही पहुँचा हूँ या रब. जहाँ भी आज हूँ मैं, तकदीर से लड़ते झगड़ते पहुँचा हूँ या रब. देखता मेरा मकाम तूने अगर एक भी सिक्का मेरे हक़ में उछाला होता. देखता मेरा मकाम अगर तूने एक भी सिक्का मेरे हक़ में उछाला होता. आगे देखिए. जुस्तजू की आरजू की इंतज़ार किया तेरा, वफ़ा भी की तुझसे. जुस्तजू की आरजू की इंतज़ार किया तेरा, वफ़ा भी की तुझसे. क्या दिल का आलम होता अगर तू भी कुछ मेरा चाहने वाला होता. क्या दिल का आलम होता अगर तू भी कुछ मेरा चाहने वाला होता. नक्श बनाता हूँ, नक्श यानी चित्र, ड्राइंग्स. नक्श बनाता हूँ मैं जो भी पैकरे बेरंग नज़र आते हैं. पैकरे बेरंग यानी फ्रेम्स विच आर कलरलेस, कलरलेस फ्रेम्स. नक्श बनाता हूँ मैं जो भी पैकरे बेरंग नज़र आते हैं. काश मेरी तस्वीर में रंग तूने अपना भी डाला होता. विश यू हैड पुट इन योर सम ऑफ योर ओन कलर इन माई पेंटिंग्स, पिक्चर्स. काश मेरी तस्वीर में रंग तूने अपना भी डाला होता. तुझे हम फराख दिल समझते थे सनम, समझते ही रहते. फराख दिल, लार्ज हार्टेड. तुझे हम फराख दिल समझते थे सनम, समझते ही रहते. तंग दिल तूने जो हमें दिल से ना निकाला होता. तंग दिल तूने जो हमें दिल से ना निकाला होता. और आखिरी शेर है मक्ता गज़ल का. ऊंची इमारतें चमकती सड़कें तेरे शहर की खूब हैं लेकिन. ऊंची इमारतें चमकती सड़कें तेरे शहर की खूब हैं लेकिन. ए काश की हर सर को छत, ए काश की हर सर को छत, हर मुंह को निवाला होता. और अब आता हूँ एक और गज़ल जो कि आखिरी गज़ल होगी आज की मेरी. अच्छा, उससे पहले एक छोटी सी नज़्म सुना देता हूँ आपको. उम्मीद आपको पसंद आएगी. उन्वान है नींद का समंदर. तो नज़्म इज़ लाइक अ फ्री वर्स पोइट्री एंड इट डज़ हैव अ टाइटल. मैं अपने नींद के समंदर से बाहर छिटक आया हूँ. इट्स जस्ट लाइक अ मोमेंट इन लाइफ विच आई एक्सपीरियंस्ड एंड आई जस्ट पेन्ड इट डाउन. मैं अपने नींद के समंदर से बाहर छिटक आया हूँ और सूखी रेत पर पड़ी मछली की तरह तड़प रहा हूँ. और सूखी रेत पर पड़ी मछली की तरह तड़प रहा हूँ. झपकियों की लहरें बारहा आती हैं, झपकियों की लहरें बारहा आती हैं इस कोशिश में कि तारी हो जाएं मुझ पर,
खींच ले जाएं मुझे वापस नींद के काले गहरे समंदर के आगोश में, खींच ले जाएं मुझे वापस नींद के काले गहरे समंदर के आगोश में, पर भिगो भर जाती है मुझे बेबस कमज़ोर लहरें, पर भिगो भर जाती है मुझे बेबस कमज़ोर लहरें, देर से यही सिलसिला जारी है। अब चांद डूबने लगा, अब चांद डूबने लगा और रात का ज्वार उतर रहा है। अब हर आइंदा लहर गुज़िश्ता से ज़्यादा काहिल है। आइंदा मीन्स ऑन कमिंग एंड गुज़िश्ता मीन्स पास्ट। सो ईच वेव इज स्लोअर एंड लेजियर देन द प्रीवियस वन। देर से आती है और दूर ही से लौट जाती है। उफ़क़, उफ़क़ यानी क्षितिज, होराइजन। उफ़क़ पर सुबह का भाटा अपना सर निकाल रहा है और फलक की सियाही हल्की पड़ रही है, विच मीन्स डे ब्रेक इज हैपनिंग, डॉन इज हैपनिंग। फलक की सियाही हल्की पड़ रही है, मैं अपने नींद के समंदर से बाहर छिटक आया हूँ। But in terms of recent past Shora poets, Majaz is someone who is really close to my heart. उनका पूरा नाम था असरारुल हक मजाज, and coincidentally he was the uncle, maternal uncle of जावेद अख्तर. उनकी बहन सफ़िया अख्तर के बेटे थे जावेद अख्तर, और जावेद अख्तर के वालिद का नाम था जान निसार अख्तर. So he comes from a very pedigreed family. But Majaz was actually, he was such a romantic poet. He used to be called John Keats of Urdu. And his poetry is quite different from any all other poets in Urdu of even that time and even now. So एक नज़्म है, थोड़ी सी तवील नज़्म है, थोड़ी सी लंबी है, उसका नाम है एतराफ़. एतराफ़ means confession. He says, अब मेरे पास तुम आई हो तो क्या आई हो, अब मेरे पास तुम आई हो तो क्या आई हो, मैंने माना कि तुम पैकरे रानाई हो. पैकरे रानाई means frame of beauty, beauty personified. मैंने माना कि तुम एक पैकरे रानाई हो. इसमें थोड़े से कम आम फहम उर्दू के अल्फाज हैं, तो मैं तर्जुमा करता चलूँगा. चमने दहर में रूह चमनाराई हो. In this garden of the world, you are the soul of beauty of the garden. So this is very lofty metaphors that he has given to his beloved. चमने दहर में रूह ए चमनाराई हो, तलते महर हो फिरदौस की बरनाई हो. Talate Meher means the face of kindness. You are a face of kindness, and you are the youth of paradise. Firdaus is paradise. You are the youth of paradise. Binte Mehtab ho, gardum se utar aayi ho. You are the daughter of moon. You are so beautiful. Mehtab is moon. Gardum yani space. वहाँ से उतर के आई हो. मुझसे मिलने में अब अंदेशा रुसवाई है. But if you meet me now, there's a risk of disrepute. मुझसे मिलने में, because I am nowhere now, I am very downtrodden and down and out, and you'll see how it is. मुझसे मिलने में अब अंदेशा रुसवाई है, मैंने खुद अपने किए की सज़ा पाई है. Now he says how it came about. खाक में मिलाई है जवानी मैंने, खाक में आह मिलाई है जवानी मैंने, शोलाज़ारों में जलाई है जवानी मैंने. I burnt my youthful days in flames of fields of flame. शहर खूबा में गंवाई है जवानी मैंने. I've lost all my youth in a city of beautiful people. Okay, शहर खूबा means खूबसूरत लोग. मैं गंवाई है जवानी मैंने, ख्वाब गाहों में जगाई है जवानी मैंने. Which means I have spent sleepless nights in bedrooms. ख्वाबगाह is a very beautiful name where you get dreams, hopefully, when you sleep. But he was awake all these nights. Then he says, उन दिनों मुझ पे क़यामत का जुनून तारी था. Junoon, you know, craze. So I had unparalleled craze overwhelming me in those days. सर पे सरशारी और इशरत का जुनून तारी था. So I was having a lot of headiness due to my mirth and my luxurious days that I had. माह पारों से मोहब्बत का जुनून तारी था, शहरयारों से रखाबत का जुनून तारी था. So I was crazed about affairs and dalliances with the pieces of moon, beautiful people. And I was also rebellious with the emperors. Rakabat means rebel or rivalry. So शहरयारों से रकाबत का जुनून तारी था. बिस्तरे मखमलो संजाब थी दुनिया मेरी. Sanjab is fur. So my beds were like so comfortable. एक रंगीन और हसी ख्वाब थी दुनिया मेरी. Then he says, I'm skipping a couple of bunds. It's a little longer, so but I think the meaning is getting captured. Now he says, संग को गौहरे नायाब वो गिरा जाना था. So I had mistaken संग यानी पत्थर. That's why संग मरमर. Okay, and you heard the word, right? So marmar in like very makhmali, very soft, and very soft stone is called sange marmar, which is marble. So sang ko, and you have sang dil sanam, right? So now you can relate. That's how I learned my Urdu, just relating words. I've never had any
professional training or anything, just listening to a lot of poetry and kind of correlating, right? संग को गौहरे नायाब गिरा जाना था, which gira is costly, precious. So I had thought of a stone as very, very rare, hard to find, precious pearl, but it was not to be. दश्त पुरखार को फिरदौस जमा जाना था. Khar is thorns. So a kind of desert full of thorns, or a kind of wilderness full of thorns, I mistook it as a youthful paradise, the kind of zenith of paradise. रेग को सिलसिलाए आब जमा रवा जाना था. Reg is sand, from where you have Registan. रेग को सिलसिलाए आब रवा जाना था, which means I took a sand, maybe dune of sand as ever flowing water. Ah, ये राज अभी मैंने कहाँ जाना था. So I had still not known what I am mistaking for. मेरी हर फतह में एक हजीमत पिन्हा. In each of my victories there is a defeat embedded. मेरी हर फतह में एक हजीमत पिन्हा. हर मसरत में है एक राज गमो हसरत पिन्हा. So in each of my happinesses there's embedded a secret of defeat of desires. So a lot of my desires were unfulfilled, and that's why I feel in each of my happinesses. So each of my happiness is not complete, and it reminds me of all these unfulfilled desires. क्या सुनोगी मेरी मजरूह जवानी की पुकार. What would you listen of my wounded youthfulness? The cries of my wounded youthfulness. मेरी फरियाद जिगर दोज मेरा नालाए जार. My heart-piercing cries, फरियाद जिगर दोज मेरा नालाए जार. The complaints of pain that I am making. शिद्दत कर्ब में डूबी हुई मेरी गुफ्तार. So my voice, my speech, which is seeped into the intensity of pain, what would you listen of me? You would not like to. मैं कि खुद अपने मजाके तरवागी का शिकार. So I cracked a very funny joke sometime, a very mirthful, cheerful joke sometime, and now I'm a victim of the same joke which I cracked on myself. मैं कि खुद अपने मजाके तरवागी का शिकार. वो गुदाज़े दिले मरहूम कहाँ से लाऊं. Marhum means deceased, swargwasi, as we say in Hindi. वो गुदाज़े दिले मरहूम कहाँ से लाऊं. So where would I find that softness of the deceased heart which I had once upon a time? I have it no more with me. अब मैं जज्बाए मासूम कहाँ से लाऊं. Where would I find those innocent feelings? मेरे साये से डरो तुम मेरी कुर्बत से डरो. You should be afraid of my shadow even. You should be afraid of my closeness. अपनी ज़रूरत की कसम अब मेरी ज़रूरत से डरो. Now whatever courage you have, but you should be afraid of my courage, because I have given upon everything. I have given up on my life. तुम अगर लताफत हो मेरी लताफत से डरो. If you are graceful and elegant, you should be afraid of my elegance and grace. तुम लताफत हो अगर मेरी लताफत से डरो. मेरे वादों से डरो, मेरी मोहब्बत से डरो. अब मैं अल्ताफ और इनायत का सजावार नहीं. Now I am no more beholden to the mercies and kindfulness which people have bestowed upon me. You can call me ungrateful, thankless, but I have given it up. Okay, now I am no longer beholden. अब मैं अल्ताफ और इनायत का सजावार नहीं. मैं वफादार नहीं, हाँ मैं वफादार नहीं. अब मेरे पास तुम आई हो तो क्या आई हो. शुक्रिया बहुत बहुत.